check. Yeah, okay. So let's start with, okay, so we are doing cells. And these are the learning objectives. So in this 1 hour session, we'll try to cover a lot at least. We'll talk about all the structures of eukaryotic cells, such as the cell membrane, then the cell wall, nucleus, smooth endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum, Golgi body. So a lot we'll try to cover, inshallah. Okay, so let's start with the basics then. Ji bete, just tell me the basic difference between physical and animal cells by looking at this diagram. It would be the presence of chloroplast, a cell wall, and vacuole. Yeah, vacuole, good. And what is the structure that is giving its regular shape to the plant? Cell wall, excellent. Right, so right now, beta, we'll be talking about the internal structure of the cells, which is known as the ultrastructure. Okay? Okay, let me try to actually zoom it. Yeah. Okay. So internal structure, beta, is actually known as ultrastructure. So we also discussed the other day about two type of cells, eukaryotic and prokaryotic. Do you remember anything about those, beta? What was the basic difference in them? Ma'am, one was complex and the other one was not. Okay, so which one was more complex? The prokaryotic one. No, the eukaryotic one. Eukaryotes are more complex. And can you think of a reason why? Why are they more complex? Ma'am, they had more complex cell structure. Yes, yes. And the prokaryotes had a very simple structure. So, okay, what actually distinguishes eukaryotic and prokaryotic cell, beta, is actually the nucleus. Okay? Eukaryotic cells have a distinct nucleus, while prokaryotic cells do not have a nucleus. Their genetic material lies inside the cell. And the other thing that actually differentiates them is that eukaryotic cells have membrane-bound organelles. Beta, when we say membrane-bound organelles, it means all the internal structures within the cell also have to perform their own specific functions. Okay, so their functions have to be separated from other organelles in the cell. Okay, so that's why they have their own lining. Okay, so this is beta what we are talking about, why compartmentalize, like why actually they need their own cell membranes. So eukaryotic cells, beta, we divide them into compartments, and the sole reason for it is that, okay, their functions, okay, remain separated from the other structures of the cell. And this is beta what you need to remember. There are structures which have double membranes, and then there are structures which have single membranes in them. Okay? So remember the exceptional cases which have double membranes. Remember cell membrane, jo plasma membrane hoti hai, uske andar hamesha double membrane hoti hai. Okay? And besides plasma membrane, nucleus is a structure that has a double membrane. Mitochondria is a structure. Okay? ER beta stands for endoplasmic reticulum. Aur plants ki jab hum baat karte hain, plant mein chloroplast. So these four structures contain double membranes in them. Okay? So note them down. Or single membranes are in other structures such as vacuoles and lysosomes. Note it? Yes, ma'am. Okay. So okay, let's start with the nucleus. Okay? Or you start with a bit of whatever you remember, the discussion that we had the other day. What do you recall from nucleus? If I show you this picture, what do you remember from our discussion? Anything? Ji beta, are you there, Balaj? Yes, ma'am. Do you remember anything, or shall we just discuss this part then? No, we should just carry on. Achha, theek hai. Okay, so I hope that you're taking points, because this is what can be asked from you in the paper. So first, beta, nucleus has a nuclear envelope. The outer covering of the nucleus is known as nuclear envelope. Okay? So please beta, note down the pointers. The first layer of the nucleus, nuclear envelope. It is a double membrane, as we just discussed, beta. There are a few organelles that have double membranes in them. So nucleus is one of them. And why does it have a double membrane? Because, beta, it is selective.
It does not allow every nutrient or every material to come inside and go outside of it. Excuse me. So it's a double membrane that controls the material's entry and exit. And please better note these points down. The materials that can leave the nucleus are mRNA. M beta stands for messenger. Okay? So messenger RNA and ribosomes. These are the two structures which are actually formed in the nucleolus. Okay? Nucleus contains the nucleolus also. So these two structures are formed inside that, and they are the ones that leave the nucleus through the nuclear pores, right? And these are beta actually required for protein synthesis. So they are made in the nucleolus, they leave the nucleus, and then they actually start protein synthesis. Are you getting this, Vidya? Yes, sir. Remember, these are What does RNA stand for? RNA, ribonucleic acid. Okay? For it, we'll actually discuss about in chapter 6, the chapter about nucleic acids, DNA and RNA. Okay? But right now, for this chapter, stick to the basics. Okay? So it's M stands for messenger, RNA stands for ribonucleic acid. Ribonucleic acid. Okay? So these two structures leave the nucleus. Okay? And their function is protein synthesis. While the substances that can enter are proteins. Now remember, because since ribosomes have to be made also, okay? To make ribosomes, proteins are needed. So these proteins have to enter the nucleus also. So proteins will enter to make the ribosomes. Nucleotides are the building blocks of nucleic acid. For example, right now, we said it has RNA. This ribonucleic acid is composed of like the smaller building blocks. Those building blocks are known as nucleotides. So if something has to be made, okay, we need the raw material for that. So we need protein to build ribosomes. We need nucleotides to make nucleic acids. Achha, then ATP beta, ATP actually provides all the energy. If you want to make something, you need energy for that. So that's the reason with ATP, it's actually a short form of adenosine triphosphate. Okay, if you're writing it down, adenosine triphosphate. It also enters the nucleus through the pores. And besides that, some hormones can also enter, and one of them is thyroid hormone. Thyroid hormone is also known as T3. Okay, so few structures that can enter. Okay, so two structures can leave, messenger RNA and ribosomes. The structures that can enter are proteins, because you want them to build ribosomes. Okay, you want nucleotides to build the nucleic acids. You want energy to make it all happen. And then some hormones such as thyroid hormone. So are we clear till this bit, Vidya? What can enter, what can leave? Ji, bete? Yes, ma'am. Achha, then come to the nuclear pores. Ab definitely, if there are pores, only then these things can go in and come out, right? So nuclear pores, it allows large molecules like mRNA out of the nucleus. Okay, because protein molecules, beta, or nucleic acid, they're larger in size. So these molecules, if they have to come out, we need some larger structures through which they can come out. So that's the reason, beta, we have nuclear pores in the nucleus. Is it clear till here? Yes, okay. Achha, then comes the chromatin. Chromatin beta is a part which actually is actually a loose thread of chromosomes which are in the coiled state. Abhi, I'll show you a picture in a while, but chromosomes in a loosely coiled state, and chromatin beta is actually made of protein and DNA, the genetic material, right? So this chromatin beta initially is in the loose coiled state, but when the cell division occurs, the entire DNA condenses. So initially beta, they are in like thread-like structures like this. Okay? But when cell division has to happen, this chromatin actually condenses. Okay? When it condenses, it converts into chromosomes then. So okay, a little structural difference happens there also. But initially, they are in the thread coil-like structures. Okay? Achha, when we talk about genes, we did. So DNA actually contains these functional units, which are genes. Okay? And then we know okay, it controls all the cell activity. The reason behind we say it controls all the cell activity is that it is actually making these ribosomes for protein synthesis. And protein is everything like enzymes, like hormones, okay? And they are needed for performing other cell functions. So that's the reason we say a nucleus or DNA in the nucleus actually controls all the cellular activity. So are we clear to these four parts, Vite? Nuclear envelope, nuclear pores, chromatin, and finally the nucleolus. Okay. Ab nucleolus, when we talk about mammalian cell,
सो न्यूक्लियस का नंबर वेरी कर सकता है, ठीक है. यू कैन फाइंड ओनली वन न्यूक्लियस और यू कैन फाइंड लाइक वन टिल फाइव इज अ रेंज, ठीक है. सो वी कैन फाइंड मोर देन वन न्यूक्लियाई ऑल्सो. सो इट कंटेन्स, इट ऑल्सो कंटेन्स लूप्स ऑफ डीएनए, ठीक है. एक तो आपको क्रोमेटिन न्यूक्लियस के अंदर मिलेगा, न्यूक्लियस के अंदर भी यू कैन फाइंड डीएनए, ठीक है, विद क्रोमोसोम्स. एंड न्यूक्लियस बेटा इज द एरिया विच इज एक्चुअली मेकिंग द राइबोसोम्स. सो मेक श्योर वेन यू हैव टेकन दीज पॉइंटर्स, ठीक है, विल हैव अ लुक एट द डायग्राम, ठीक है. एंड देन टू रीइंफोर्स ऑल दिस, देन आई एम गोइंग टू शो योर वीडियो, ठीक है, ताकि अच्छे से आपको समझ आ जाए कि व्हाट इज एक्चुअली हैपनिंग. So let me know when you have taken all the points. I'm done. Done? Okay, good. Okay. So this is better the smaller version of the diagram. So we just discussed better the functions. अगर paper में आ जाता है कि जी write down the functions of nucleus. Okay. So you should know better nucleus में it produces mRNA for protein synthesis. Okay. It contains genetic material in the form of DNA, and it manufactures. अच्छा बेटा whenever we talk about ribosomes. So अभी previously we were talking about RNA nuclear, जो आपका राइबो न्यूक्लिक एसिड होता है ना वो तीन तरह का होता है. अभी प्रीवियस एग्जाम्पल में बेटा हमने mRNA यूज किया था. mRNA stands for messenger RNA, ठीक है. राइबोसोम्स के अंदर जो RNA होता है उसको हम बोलते हैं राइबोसोमल RNA, ठीक है. और एक तीसरा होता है ट्रांसफर RNA, वो साइटोप्लाज्म में होगा, ठीक है. तो तीन तरह के राइबो न्यूक्लिक एसिड होते हैं, मैसेंजर RNA, राइबोसोमल RNA एंड ट्रांसफर RNA, ठीक है. फिर राइटिंग इट तो नोट इट डाउन. अब ये तीनों को मगर हम डिटेल में इंशाल्लाह चैप्टर 6 में भी डिस्कस करेंगे. जी बेटा, बेटा कैन यू स्पीक अ लिटिल लाउडर, आवाज बहुत कम आ रही है आपकी. आई एम ट्राइंग टू गिव अ ब्रीफ ऑन ईच एंड एवरी वन ऑफ देम. हां ये सब मैं दूंगी इंशाल्लाह नेक्स्ट में. अभी से अभी तुम बेसिक स्ट्रक्चर्स पे स्टिक करो, ठीक है. ये डायग्राम मैं ऑलरेडी आपको दिखा चुकी हूं, ठीक है. एंड विद दैट, ठीक है, अब जस्ट टू रीइंफोर्स दिस ऑल, ठीक है, अब मैं आपको एक वीडियो दिखा देती हूं बेटे, ताकि आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए. सो लेट मी गो टू द वीडियो पार्ट एंड लेट मी जस्ट आल्सो ओके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. जस्ट लेट मी नो बेटा इफ इट्स ऑडिबल एंड देन आई एम स्टार्टिंग, ठीक है. अब नाउ लिसन केयरफुली बेटे एंड देन वी विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट स्ट्रक्चर. सो राइट नाउ बेटा वी जस्ट डिस्कस न्यूक्लियस. Inside eukaryotic cells, which are complex cells that have organelles, genetic information is. Is it audible, bitte? ठीक है चलो अब गौर से सुनो and if any point that you can add from this video in your notes, तो वो भी please कर लेना. Inside eukaryotic cells, which are complex cells that have organelles, genetic information is stored in a structure called the nucleus, known as the control center of the cell. The nucleus is contained by a double membrane called the nuclear envelope, which works to protect the DNA by controlling what types of molecules can enter or exit. The nuclear envelope uses pores that allow certain substances to enter and leave. Inside the nucleus is an area called the nucleolus. The nucleolus plays an important role in turning genetic information into reality. RNA is synthesized in the nucleolus from the DNA code that makes up who you are. Parts of ribosomes, a cell organelle, are made in the nucleolus and moved through pores in the nuclear envelope. A new piece of furniture is usually carried through a doorway as a box full of materials before it's assembled inside a house. That's a way that the pores in the nuclear envelope work with ribosomes. Once the subunits of ribosomes are transported outside the nuclear envelope, they can be assembled. Ribosomes are very important to living things. They're the site where proteins are made. Proteins are used in the body to build structures. In the same way that lumber is used to build a house, proteins are the scaffolding of the human body. When cells divide, they need to pass genetic information onto new cells. The genetic information in the nucleus is stored in long strings of DNA called chromatin. When cells prepare to divide, they organize their DNA. Chromatin is condensed down into structures called chromosomes. Chromosomes are split and passed on to offspring in order to pass a copy of DNA to newly formed cells. Possibly the most important part of cells, their DNA, is protected and stored in the nucleus.
ओके बेटे इनसाइड यूकैरियोटिक सेल्स व्हिच आर कॉम्प्लेक्स जी बेटे गॉट इट जी बालाज बेटा यू देयर यस मैम ठीक है क्लियर हो गया बेटे रीइंफोर्स हो गया अबाउट एवरीथिंग अबाउट न्यूक्लियस ठीक है अच्छा अब बेटे एज वी डिस्कस कर रहे थे कि हम लोग इनसाइड टू आउटसाइड जा रहे हैं सेल में ठीक है सो वी स्टार्ट विद न्यूक्लियस नाउ द नेक्स्ट स्ट्रक्चर दैट वील टॉक अबाउट इज एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम ठीक है सो नोट डाउन द नेम एंड देन वी आर गोइंग टू स्टार्ट बेटे ठीक है एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम दैट इज द सेकेंड स्ट्रक्चर दैट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट बेटे अच्छा अब वाई एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम बेटा बिकॉज देखो ये एक इन्होंने आपको दिखाया है स्ट्रक्चर न्यूक्लियस का Endoplasmic reticulum beta is a structure that lies next to the nucleus. So usually what happens, nucleus ki beta abhi we just discussed na ki it has double membranes. So uski jo outer membrane hoti hai na endoplasmic reticulum uske sath continue karna shuru kar deta hai. Theek hai? So that's the reason we are going for endoplasmic reticulum now. Clear? And just like nucleus, endoplasmic reticulum beta also contains double membranes. So iske andar bhi double membranes hoti hai. ठीक है सो एक्चुअली व्हाट इट डज बेटा इट फॉर्म्स अ सिस्टम ऑफ शीट लाइक मेम्ब्रेन्स व्हिच यू कैन सी इन द पिक्चर आल्सो बेटे ठीक है मेम्ब्रेन्स होती है मगर वो शीट की फॉर्म में होती है ठीक है एंड इफ यू सी बेटा एक आपको यहाँ पे फ्लैटेंड सैक्स नजर आ रहे होंगे ठीक है सैक्स मतलब इसके स्टोरेज के लिए जैसे होते हैं ठीक है सैक्स को मतलब आप किस तरह डिफाइन करोगे जैसे बैग्स होते हैं ठीक है सो इस तरह मगर ये फ्लैटेंड होते हैं ठीक है इनको हम इनके लिए एक टर्म यूज करते हैं सिस्टर्नी अभी मैं अगले उसमें आपको दिखा दूंगी ठीक है बट आई थिंक यू आर एबल टू सी हियर आल्सो इस डायग्राम में भी नजर आ रहा होगा इफ यू वांट टू बेटर राइट इट डाउन ठीक है दीस फ्लैटेंड सैक्स आर नोन एज सिस्टर्नी सी आई एस टी ई आर एन ए ई सिस्टर्नी राइट सो सिस्टम ऑफ शीट लाइक मेम्ब्रेन्स व्हिच फॉर्म फ्लैटेंड कंपार्टमेंट्स ठीक है एंड इट इज कंटीन्यूअस विद द आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ठीक है सो व्हाट एक्चुअली हैपेंस बेटा जो प्रोटीन फॉर्मेशन हो रही थी ना जो अंदर जो राइबोसोम्स बन रहे थे दे एक्चुअली हैव टू लीव द न्यूक्लियस आल्सो वो जब यहाँ से निकलते हैं बेटा तो दोज राइबोसोम्स आर एक्चुअली यूज्ड फॉर प्रोटीन सिंथेसिस और मे बी बेटे इस पिक्चर में आपको ग्रैनुल्स नजर आ रहे होंगे पर्पल कलर के इसके ऊपर आर यू एबल टू सी बेटे नजर आ रहे हैं या नहीं आ रहे इसमें अगर जूम करके देखो अदरवाइज डेफिनेटली बेटा आई शो यू कि मैं आपको पिक्चर जैसे ये वाली पिक्चर देखो तुम आर यू एबल टू सी दिस पर्पल डॉट्स ऑन द रेड सर्फेस नजर आ रहे हैं ठीक है ये राइबोसोम्स हैं ठीक है तो राइबोसोम्स जब वहां से निकलते हैं ना न्यूक्लियस के अंदर दे एक्चुअली अटैच देमसेल्व्स हियर तब यू वर लुकिंग एट द वीडियो आल्सो राइबोसोम्स गेट रिलीज्ड बट दे देन असेंबल सो सम ऑफ देम इट असेंबल ऑन द एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम सो दैट टाइप ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम इज देन नोन एज अ रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम क्योंकि उसकी सर्फेस ऐसी ग्रैनुलर हो जाती है ठीक है and this is another type of endoplasmic reticulum that doesn't contain any ribosome so isko isliye smooth hum bol rahe hain ठीक है एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम अभी थोड़ी हम डिटेल पढ़ेंगे सो देयर आर टू टाइप्स रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम एंड स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम रफ को हम रफ सिर्फ और सिर्फ इसलिए कहते हैं बिकॉज इट हैज राइबोसोम्स ऑन इट्स सरफेस ठीक है व्हाइल स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम डजंट हैव इट देन बोथ ऑफ देम हैव अ डिफरेंस इन देयर फंक्शंस आल्सो बट सो फार अंडरस्टैंड दिस अभी क्लियर टिल हियर बेटे ठीक है अच्छा एंड रिमेंबर दिस आल्सो बेटा कि जो आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम होता है इट इज कंटीन्यूअस विद द आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एंड ठीक है दिस इज इंफॉर्मेशन दैट यू नीड टू नो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम हैव ठीक है आर से याद रखना रफ राइबोसोम्स ऑन द सर्फेस ठीक है एंड बेटा एज वी वर डिस्कसिंग इफ यू सी बेटा ये बहुत ज्यादा आपके जो फ्लैटेंड शीट्स हैं द मेन रीजन फॉर दिस इज एक्चुअली टू इंक्रीज द सर्फेस एरिया ठीक है जितना सर्फेस एरिया ज्यादा होगा उतनी वहां पर प्रोसेसिंग ज्यादा होगी ठीक है दैट इज द मेन रीजन फॉर दैट ठीक है सो लार्ज सरफेस जी बेटे थोड़ा जोर से बोलना इट कैन बी लाइक हमारे कम सरफेस एरिया में ज्यादा तशवीर हो सकती है लाइक इन अ कॉम्पैक्ट मैनर इस तरह हो सकता है अच्छा थोड़ा और जोर से बोलो बेटा बहुत बहुत स्लो है आवाज हमारी इट कैन बी के हमारा कम सरफेस एरिया में ज्यादा शीट्स हो सकती है और ज्यादा एरिया में कम हो सकती है हाँ बिल्कुल वही ना कि पाथवे इंक्रीज कर रहा है आपका कोई भी काम को इंक्रीज करने के लिए ठीक है और पाथवे टू ट्रांसपोर्ट प्रोटीन आउट ऑफ द सेल ठीक है व्हाई आउट ऑफ द सेल बट एज वी आर डिस्कसिंग के जो भी अंदर राइबोसोम्स फॉर्मेशन हुई है दे आर गोइंग टू हेल्प इन प्रोटीन सिंथेसिस ठीक है अब उन प्रोटीन्स को बेटे सेल से बाहर भी तो निकालना है ना फंक्शन करने के लिए तो इट प्रोवाइड्स अ पाथवे दैट्स द रीजन बेटा कि वो सर्फेस एरिया वहां पर इंक्रीज हो रहा है तो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम समझ आ गया बेटे
ठीक है. अच्छा स्मूथ को अगेन ठीक है जस्ट टू रीइंफोर्स व्हाई वी कॉल इट इज स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इट डज नॉट कंटेन राइबोसोम्स ठीक है, बट थोड़ा सा फंक्शन में दोनों के डिफरेंस याद रखना. रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में बेटा प्रोटीन सिंथेसिस हो रही है ठीक है, वाइल स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर लिपिड एंड स्टेरॉइड सिंथेसिस हो रही है ठीक है, एंड बिसाइड्स दैट कार्बोहाइड्रेट सिंथेसिस आल्सो. सो दैट्स द, क्योंकि फंक्शनल का डिफरेंस आपसे पूछा जा सकता है. सो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ठीक है, रिमेंबर बेटा बिकॉज ऑफ राइबोसोम्स it is actually going to perform protein synthesis, while smooth endoplasmic reticulum theek hai it synthesizes means it produces it stores theek hai and transports. to ye teen iske function hai, banayega bhi usko store karega and then transports lipids theek hai which are the fat cells and steroids. steroids ki beta example hai cholesterol because these all are necessary for the body theek hai, and the reproductive hormones theek hai, female hormone hota hai estrogen and the male hormone testosterone. so all these beta are formed in the smooth endoplasmic reticulum, and besides that beta it also synthesizes, stores and transports carbohydrates. so remember these two functions and note them down. as of hamara jo rough hai endoplasmic reticulum ye hamara prokaryotic hai aur smooth ER jo hai wo hamara eukaryotic hai. nahi abhi hum eukaryotic cells ki baat kar rahe hain. इनके अभी जब हम राइबोसोम्स की बात करेंगे ना, राइबोसोम्स के अंदर डिफरेंस होता है. प्रोकैरियोट्स के अंदर तो आपको एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मिलेगा ही नहीं, उसमें ऑर्गेनिज्म होता ही नहीं है ठीक है. उसमें उसमें आपको राइबोसोम्स ऐसे स्कैटर होकर मिलेंगे, मगर देयर इज अ डिफरेंस इन जो यूकैरियोटिक सेल्स के राइबोसोम्स होते हैं प्रोकैरियोटिक के ना, उनके राइबोसोम्स का स्ट्रक्चरल डिफरेंस होता है ठीक है, उनके साइज में फर्क होता है. अभी हम पढ़ेंगे जब राइबोसोम्स का टॉपिक अभी नेक्स्ट इनफैक्ट पढ़ेंगे, तो राइबोसोम्स बेटे जो होते हैं यूकैरियोटिक सेल्स के ना, उसका साइज होता है ATS ठीक है. ये एस जो होता है ना बेटे स्टैंड्स फॉर सेडिमेंटेशन रेट, जब इन्हें सेंट्रीफ्यूज मशीन में डालते हैं ठीक है, तो ये क्योंकि प्रोटीन्स होते हैं बेटे देयर हैवियर द सेडिमेंट एट द बॉटम ठीक है, तो इनका साइज ATS होता है यूकैरियोट्स का. और प्रोकैरियोट्स के जो राइबोसोम्स होते हैं बेटे उनका साइज होता है 70S ठीक है, तो साइज का ये डिफरेंस होता है. एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की अगर हम बात करें, बिकॉज बेटा डबल डबल लेयर्ड मेम्ब्रेन है ना इसके अंदर भी, तो डबल लेयर्ड या कंपार्टमेंट के जो ऑर्गेनिज्म होते हैं देयर ओनली फाउंड इन यूकैरियोट्स, क्योंकि इनका अपना स्पेसिफिक फंक्शन इन्हें परफॉर्म करना है, राइबोसोम्स बनाने या प्रोटीन सिंथेसिस करनी है या लिपिड स्टेरॉइड्स बनाने हैं या कार्बोहाइड्रेट बनाने ठीक है. सो देयर हैव देयर ओन डिस्टिंक्ट फंक्शंस. क्लियर हो गया बेटा यहां तक? जी बेटे ठीक है ठीक है ठीक है. अ लिटिल बिट मोर अब इसकी इन्होंने आपको डायग्राम्स अगर देखो बेटे, इफ यू लुक एट दिस वन जो यहाँ नजर आ रही है, जो ग्रीन पे आपको रेड डॉट्स नजर आ रहे हैं ठीक है. सो व्हाट यू कैन सी बेटे, देखो एक तो तुम्हें फ्लैट एंड शीट्स नजर आ रही है ठीक है, प्लस ये जो रेड ग्रैनुल्स आपको नजर आ रहे हैं दीज आर द राइबोसोम्स. सो लुकिंग एट दिस पिक्चर यू कैन टेल कि दिस इज अ पिक्चर ऑफ रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ठीक है. जब इसके हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोग्राफ लेंगे तो इस तरह की नजर आएगी, और ये कलर डेफिनेटली इसलिए नजर आता है क्योंकि इनको स्टेन किया जाता है, जो सेल ऑर्गेनिज्म बेटे कलरलेस होते हैं, तो वी हैव टू स्टेन देम टू सी देम बेटर. सो दिस इज अ रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, वी आर यू कैन सी बेटे डबल मेम्ब्रेन भी है, डार्कर आपको लेयर नजर आ रही होगी, प्लस बेटे फ्लैटेंड शीट्स. और थोड़ा डिफरेंस अगर आप यहाँ पे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यहाँ पे इन्होंने आपको शो किया हुआ है ठीक है, ये रफ है, ये अभी यहाँ पे आपको ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर में बेटे डार्कर ग्रैनुल्स नजर आ रहे हैं, बट स्मूथ इज लाइक दिस वन. स्मूथ जो होता है ना उसकी शेप थोड़ी सी ट्यूब्स की फॉर्म में बन जाती है, इफ यू सी दिस डिफरेंस हियर. तो ये इतनी फ्लैट नहीं होती जो आपको रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, इट हैज अ मोर फ्लैटेंड शेप, और जो स्मूथ होता है इट बिकम्स अ ट्यूबुलर शेप उसको हो जाता है ठीक है. सो थोड़ा सा स्ट्रक्चरल डिफरेंस होता है ठीक है, एंड हियर यू कैन सी दिस, ये स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यहाँ पे आपको सर्कुलर ट्यूब जैसे नजर आ रहा है. क्लियर ठीक है? अच्छा, एंड जस्ट अ लिटिल स्ट्रक्चरल डिफरेंसेस यहाँ पे आप देख लो, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में देयर आर नो राइबोसोम्स ठीक है. यू शुड नो द फंक्शन बेटे, लिपिड सिंथेसिस, उसके अलावा क्या था, कोलेस्ट्रॉल प्लस कार्बोहाइड्रेट सिंथेसिस आल्सो ठीक है. अच्छा, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बेटे आर एक्चुअली फाउंड इन पैंक्रियाटिक सेल्स आल्सो ठीक है, तो कुछ कुछ सेल्स में इनकी कंसेंट्रेशन ज्यादा होती है, तो फ्यूअर ऑफ दीज एग्जिस्ट इन पैंक्रियाटिक सेल्स आल्सो ठीक है. अभी पैंक्रियाटिक सेल्स का रीजन बताती हूँ, क्योंकि बेसिकली बेटे वहाँ पे एंजाइम फॉर्मेशन होती है, डाइजेस्टिव एंजाइम्स आर ऑल प्रोटीन इन नेचर ठीक है, तो उन एंजाइम्स को भी बेटा क्योंकि डेफिनेटली सारी फॉर्मेशन हो रही है यहाँ पे आपके रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, बट देन दे हैव टू बी सेक्रेटेड आउट ऑफ द सेल आल्सो ठीक है. सो दैट्स द रीजन दे आर इन पैंक्रियाटिक सेल्स. एंड सिमिलरली बेटा इफ यू टॉक अबाउट रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, सो वी जस्ट टॉक्ड अबाउट बेटा फ्लैटेन मेम्ब्रेन है ठीक है, एंड रिमेंबर बेटा दीज सैक्स आर नोन एज सिस्टर्नी
ठीक है, तो वोकैबुलरी वर्ड्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. आपके बायो के पेपर में दे आर लुकिंग फॉर दीज कीवर्ड्स, सो इसको भी प्लीज नोट कर लो. दोस फ्लैटेंड मेम्ब्रेन सैक्स आर नोन एज सिस्टर्नी, सिस्टर्नी. ठीक है, हाँ थोड़ा सा जोर से बोले फिर. आर यू आस्किंग मी समथिंग बेटे? मैम आई सेड कि आई नोटेड इट अर्लियर. यू कैन नॉट डू व्हाट? आई सेड दैट आई नोटेड इट अर्लियर. अच्छा, गुड गुड, वेरी गुड. ठीक है, देन बेटे अनदर थिंग दैट यू नीड टू रिमेंबर, ऑफन लोकेटेड नियर द न्यूक्लियस. ठीक है, एंड अभी थोड़ी देर पहले हम ये बात कर रहे थे बेटे, ATS राइबोसोम्स आर अटैच टू द आउटसाइड, और अभी हम सिर्फ स्पेसिफिकली बेटे यूकैरियोटिक सेल्स की बात कर रहे हैं. सो ये साइज ऑन राइबोसोम्स का ATS, दे आर अटैच टू द आउटसाइड, दे सिंथेसाइज प्रोटीन्स. ठीक है, अच्छा, नाउ दिस इज बेटा व्हाट वी विल डिस्कस इन अ व्हाइल आल्सो. नाउ दीज प्रोटीन्स बेटा, अब इनको आपके सेल से बाहर भी निकलना है ना, तो दे आर एक्चुअली बेटा ट्रांसपोर्टेड बाय वेसिकल्स. वेसिकल्स क्या होते हैं बेटा, कि यही जो आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम होता है ना, इससे फर्दर जब यहाँ से निकलता है तो ये ना इससे सर्कुलर बड ऑफ हो जाते हैं इसके अंदर से. जैसे फॉर एग्जाम्पल ये इस तरह सर्कुलर वेसिकल्स इसके अंदर से रिलीज होते हैं, विच कंटेन दीज राइबोसोम्स एंड प्रोटीन्स वगैरह. ठीक है, सो दिस प्रोटीन एक्चुअली हैज टू बी ट्रांसपोर्टेड बाय वेसिकल्स. ठीक है, अब यही जो वेसिकल्स होते हैं ना, दे आर द वन दैट एक्चुअली विल गो एंड फॉर्म द गॉल्जी कॉम्प्लेक्स. गॉल्जी कॉम्प्लेक्स इज द थर्ड पार्ट दैट विल टॉक अबाउट. ठीक है, तो एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम के अंदर से बेटा ये इस तरह नहीं बबल्स जो होते हैं ना, दे एक्चुअली बर्ड ऑफ, ये निकलना शुरू हो जाते हैं, विच कंटेन ऑल दिस प्रोटीन. क्योंकि जो प्रोटीन बनती है बेटा, फिर उसकी पैकेजिंग भी जरूरी है. कोई रॉ मटेरियल हम बनाते हैं और हमें कहीं उसे बेचना है, तो हमें इसकी पैकेजिंग करनी पड़ेगी. तो दैट पैकेजिंग इज एक्चुअली डन इन द गॉल्जी बॉडी. सो एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम में सिर्फ अभी प्रोटीन सिंथेसिस हुई है. ठीक है, अब उस प्रोटीन की पूरी सॉर्टिंग होती है. ठीक है, उसको मॉडिफाई किया जाता है, दैट एवरीथिंग दैट हैपेंस इन द गॉल्जी कॉम्प्लेक्स. मगर वो गॉल्जी में जाएगा कैसे? ठीक है, इट इज ट्रांसपोर्टेड बाय वेसिकल्स टू द गॉल्जी एपरेटस बिफोर सिक्रीशन या बिफोर बीइंग सिक्रीटेड आउट ऑफ द सेल. ठीक है, तो उसकी पूरी सैंपलिंग और पूरी पैकेजिंग होगी. अभी वो अभी नेक्स्ट उसमें भी मैं आपको दिखा दूंगी किस तरह होगी. तो सिमिलरली बेटा, क्योंकि यहाँ पे आपको यहाँ पे दोबारा वो जिक्र करें पैंक्रियाटिक सेल्स का. अच्छा, एक्सोक्राइन अभी इंशाल्लाह जब पढ़ेंगे एंडोक्राइन सिस्टम भी उसमें बता दूंगी तुम्हें. एक्सोक्राइन सेल्स बेटा आर द वंस दैट एक्चुअली सिक्रीट एंजाइम्स. ठीक है, और एक शायद आपने टर्म सुनी होगी एंडोक्राइन. सुना मैं एंडोक्राइन? ठीक है, एंडोक्राइन जो होता है ना बेटा, एंडोक्राइन सिस्टम रिलीजेस हॉर्मोन्स. ठीक है, हॉर्मोन्स इन द ब्लड, और एक्सोक्राइन जो होता है ना, इट सिक्रीट्स एंजाइम्स. ये दोनों में डिफरेंस है. ठीक है, सो पैंक्रियाटिक सेल्स बेटा हैव दीज सेल्स. रीजन क्या है बेटा, जो एंजाइम्स होते हैं ना, दे आर एक्चुअली प्रोटीन इन नेचर. सो जहां तुम्हें प्रोटीन फॉर्मेशन चाहिए वहां तुम्हें एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम मिलेगा. तो ये जो सेल्स होते हैं ना बेटा बॉडी में, जिस जिस जगह जिसका फंक्शन जो फंक्शन इंपॉर्टेंट होते हैं, वहां पर ये सेल्स आपको सेल्स के अंदर ये वाले ऑर्गेनिज्म पे ज्यादा मिलेंगे. आर यू गेटिंग इट बेटे? ठीक है, सो पैंक्रियाटिक एक्सोक्राइन सेल्स, द सेल्स व्हिच रिलीज एंजाइम्स. ठीक है, दे हैव अ लॉट ऑफ दीज रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम. सो आई होप इट नाउ यू अंडरस्टैंड कि व्हाट इज एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम. इट इज ऑफ, इट हैज टू पार्ट्स, रफ एंड स्मूथ. ठीक है, इट इज ऑल्सो डबल मेम्ब्रेन. एंड देन बेटा जस्ट एक दोबारा इसकी पिक्चर देख लो. ये रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम बेटा हैज अ फ्लैटेंड स्ट्रक्चर. दीज फ्लैटेंड सैक्स आर नोन एज सिस्टर्नी. ठीक है, इट हैज राइबोसोम्स ऑन द सर्फेस. While smooth endoplasmic reticulum, it has a tubular surface. ठीक है, और बिल्कुल smooth surface होता है इसका. And just to reinforce this concept also, अब तुम इसकी भी video देखो. ठीक है, ताकि तुम्हारे ज़हन में clear picture बने कि बेटा what actually are we talking about. So let me take you to this now. Okay. So this one. ठीक है, अब इसे और से देखना. And I'm trying to make connection बेटा कि किस तरह चीज़ हो रही है. Welcome to Moo Moo Math and Science. In this video, I'd like to talk about the endoplasmic reticulum, which is also called the ER. The ER is found in both plant and animal cells, but not in bacteria cells. If you take a look at ER, you will notice that it consists of folded membranes and looks like a transportation system. The ER is located near the nucleus and helps the cell transport important materials throughout the cell. Let's look more closely at the function of the ER. First, there are two types of ER, rough ER and smooth ER. Rough ER, or RER, is located very close to the nucleus. Rough ER gets its look from tiny protein factories called ribosomes, which are embedded in its membranes. The rough ER produces proteins.
some of these proteins will be transported from the ER to the Golgi apparatus. Other proteins will cross the ER to other parts of the cell or will be packaged in small sacs called vesicles, which will pinch off and travel throughout the cell. Smooth ER looks smooth because it does not contain ribosomes. It has a different job than the rough ER. The smooth ER produces important chemicals called enzymes, which may pinch off into a vesicle and travel to the Golgi apparatus. The smooth ER also produces lipids, which are important fats used by the cell. The smooth ER will transport these lipids throughout the cell or will package the lipids in vesicles and release them into the cytoplasm. In summary, the ER is a transportation system used by the cell to create and transport proteins, enzymes, and lipids throughout the cell. Thanks for watching, and Moomoo Math uploads a new math and science video every day. Please subscribe and share. Jibeta, did you get the idea now? Yes, ma'am. Okay. Acha. So now, Jibeta, let's move on to the third one. Okay. Acha, since we were talking about ribosomes, okay, let's discuss ribosomes and then we'll move on to the Golgi. Okay. Ab ribosomes, remember, Jibeta, it is found in eukaryotic as well as prokaryotic cells, but their size differs. So let's just talk about, okay. So they are found in the cytoplasm. So you will find actually, Jibeta, two types of ribosomes. The one which is attached to the rough endoplasmic reticulum, the one bit that we actually saw in this picture. Okay? But we can also find free ribosomes in the cell also. Okay? So if I could show you this picture here with it. So you can see free ribosomes in the cell and you can find ribosomes which are attached to the endoplasmic reticulum. Okay? So I hope that you're able to see this. Is line maybe dekho, you can see that they're attached to the surface. So here rough endoplasmic reticulum. Okay? And you can see them freely floating in the cytoplasm also. Clear? Clear, bete? ठीक है अच्छा अब राइबोसोम्स के बेटे देयर आर टू सब यूनिट्स एक इसका सब यूनिट होता है नीचे जो स्मॉलर होता है ठीक है एंड देयर इज अ बिगर सब यूनिट ठीक है और इसके बीच में ही एक्चुअली जो सारा प्रोटीन सिंथेसिस हो रहा है दिस इज वेयर इट इज हैपनिंग सो रिमेंबर बेटे वी जस्ट डिस्कस अबाउट के जो आरएनए है उसकी थ्री टाइप्स होती है सो वी टॉक्ड अबाउट मैसेंजर आरएनए दैट इज फॉर्मड इन द न्यूक्लियोलस वी टॉक्ड अबाउट राइबोसोमल आरएनए आल्सो एंड दिस इज जो टीआरएनए बेटे इट स्टैंड्स फॉर ट्रांसफर आरएनए ये साइटोप्लाज्म के अंदर ही होता है ठीक है सो दैट इज द थर्ड टाइप सो अभी सारा जो प्रोटीन फॉर्मेशन हो रही है ठीक है उसके अंदर ट्रांसफर आरएनए ठीक है बाहर से साइटोप्लाज्म से सर ये न्यूक्लियर बेसिस वगैरह लाके देता है तो दिस इज हाउ इट ऑल हैपेंस बट फॉर नाउ रिमेंबर देयर आर टू सब यूनिट्स ठीक है एंड दीज सब यूनिट्स बेटा कंटेन आरएनए एंड प्रोटीन ठीक है एंड राइबोसोम बेटा वी जस्ट डिस्कस का मेन फंक्शन ही प्रोटीन सिंथेसिस है एंड रिमेंबर एटीएस इज इन द यूकैरियोटिक सेल्स अच्छा वन मोर थिंग बेटा राइबोसोम्स आर सो स्मॉल जो अभी हमारे सेल्स में स्मॉलेस्ट स्ट्रक्चर जो होता है यूजुअली बेटा दैट इज अ राइबोसोम इट्स साइज इज अराउंड 25 नैनोमीटर ठीक है तो इसीलिए राइबोसोम जो है ना ये हमेशा हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से ही दे सकते हैं ठीक है लाइट माइक्रोस्कोप से आपको ये नहीं नजर आएगा ठीक है बिकॉज देयर इज अ सर्टेन साइज लाइट माइक्रोस्कोप जो होता है ना बेटा वो उसमें वी कैन 200 नैनोमीटर से छोटी चीज हम नहीं देख सकते ठीक है अभी इंशाल्लाह जब हम मैग्निफिकेशन रेजोल्यूशन पढ़ेंगे तो उसमें चीजें क्लियर करेंगे बट लाइट माइक्रोस्कोप में इससे छोटा नहीं देख सकते ठीक है बट सिंस बेटा ये साइज 25 नैनोमीटर सो डेफिनेटली लाइट माइक्रोस्कोप में विजिबल नहीं होगा सो यू नीड इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप फॉर दैट ठीक है सो 80S इज फाउंड इन द यूकैरियोटिक और 70S इज फाउंड इन द प्रोकैरियोटिक सो डेफिनेटली बेटा जो इसमें प्रोकैरियोटिक में होगा उसका साइज स्मॉल होगा सो आर वी क्लियर टिल हियर बेटे जी बेटे क्लियर Yes? No? Yes. Say something, but I need to know. वो आवाज नहीं आ रही मुझे आपकी. अच्छा वो बहुत dim और slow हो जाती है बेटा एकदम आवाज. अच्छा ठीक है. So let's talk about बेटा free ribosomes, the one which are floating in the cytoplasm. ठीक है सो वी जस्ट टॉक्ड अबाउट बेटा एटीएस क्योंकि अभी हम यूकैरियोटिक सेल्स की बात कर रहे हैं ठीक है आपकी बुक में जो साइज मेंशन है वो 25 नैनोमीटर है ठीक है बट डेफिनेटली बेटा एप्रोक्सीमेट एक रेंज होती है सो एप्रोक्सीमेटली बेटा 20 या 25 नैनोमीटर इन डायमीटर ठीक है एंड इट इज लार्जर देन द राइबोसोम फाउंड इन द प्रोकैरियोट्स सो वी डेफिनेटली बेटा डिस्कस क्योंकि एटीएस इसका साइज बड़ा है अच्छा नाउ रिमेंबर बेटा राइबोसोम्स जो होते हैं उसके अंदर एज सच कोई मेम्ब्रेन नहीं होती है ठीक है सो देयर इज नो मेम्ब्रेन ठीक है वो अपना बस प्रोटीन है
ठीक है, बट इट हैज नो मेम्ब्रेन और दे अपियर डार्कर इन द साइटोप्लाज्म. द रीजन इज बेटा जिस चीज के अंदर जब प्रोटीन ज्यादा होती है ना, वो हमारे जब हम स्टेन करते हैं ना सेल को, तो वो डार्क नजर आती है. तो दैट इज द रीजन. अभी हम इसकी अगर पिक्चर भी तुम देखें तो हमें डार्कली स्टेन पार्टिकल्स नजर आ रहे हैं. ठीक है, थोड़ा सा लाउड बोलो बेटे. इसको हम आर्टिफिशियली स्टेन कैसे करते हैं? ये इसके बेटे डिफरेंट स्टेन होते हैं. मतलब इसमें आपके हिस्टोपैथोलॉजी जब हम करते हैं ना, सारा हिस्टोलॉजी एक्चुअली, तो उसके अंदर डिफरेंट स्टेन्स यूज किए जाते हैं जस्ट टू, क्योंकि कुछ चीजें होती हैं उसको हम पिंक स्टेन करते हैं, ठीक है, कुछ को हम ब्लू करते हैं. ठीक है, तो ये अभी इंशाल्लाह आगे जाके जब सारा मैं आपको मैग्निफिकेशन रेजोल्यूशन बताऊंगी उसके अंदर चीजें आपको बताऊंगी. तो खैर ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर है, ठीक है, बट जब इंशाल्लाह जब जाते हो मेडिकल कॉलेज में तो वहाँ पे हिस्टोलॉजी पढ़ाई जाती है हम लोगों को फर्स्ट ईयर मेडिसिन में, तो वहाँ ये सारी चीजें तुम खुद करोगे हैंड्स ऑन. ठीक है, तो मिथिलेन ब्लू दिया जाता है हमें स्टेन. ठीक है, तो वो उस हिसाब से मतलब जो प्रोटीन वाली चीज होती है अक्सर बेटा वो ब्लू स्टेन हो जाती है एंड यू आर एबल टू सी देम इन द लाइक माइक्रोस्कोप पे नजर आ जाती है आपको. ठीक है, सो व्हाट एल्स, एंड यस वी डिस्कस बेटा कि राइबोसोम्स दे वुड सिंथेसाइज प्रोटीन्स. एंड अब जो प्रोटीन्स होंगे बेटा दे वुड बी यूज डेफिनेटली बेटा, क्योंकि सेल के अंदर भी तो फंक्शन परफॉर्म हो रहे हैं ना, तो कुछ प्रोटीन सेल के अंदर यूज हो जाएंगी और कुछ सेल के बाहर भी जा सकती है एंजाइम्स की फॉर्म में. ठीक है, सो दिस इज द एंटायर फंक्शन. अच्छा, बाउंड राइबोसोम बेटा ये उन राइबोसोम्स को बोल रहे हैं जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ अटैच्ड हैं. ठीक है, सो डोंट वरी अबाउट कि इन्होंने ये टर्म क्यों यूज किया. बाउंड सिंपली बेटा विच इज अटैच्ड. ठीक है, सो दे आर अटैच्ड टू अनदर ऑर्गेनेल कॉल्ड एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड देयर प्रोटीन प्रोडक्ट्स आर शिप्ड आउट ऑफ द सेल. ठीक है, सो जो रफ एंड जो आपके फ्री राइबोसोम्स हैं इनमें से जो भी प्रोटीन बन रही है इट कैन बी यूज्ड इन द सेल. ठीक है, बाय जो आपके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ अटैच्ड हैं दे हैव टू बी शिप्ड आउट ऑफ द सेल. क्लियर बेटे, राइबोसोम समझ आ गया? अच्छा, अब अगेन इसको भी रीइंफोर्स कर लो. ठीक है, अब द थिंग इज बेटा बायो में जब तक विजुअल ना हो ना चीजें तो जरा मुश्किल भी हो जाता है, तो दैट्स व्हाई मैं हर स्ट्रक्चर के साथ में तुम्हें उसकी वीडियो दिखाऊंगी ताकि तुम्हें चीजें सही से समझ आ जाए. ठीक है, एंड सो लेट्स टॉक अबाउट. ठीक है, पहले ये बेसिक्स दिखा देती हूँ और फिर मैं आपको ये दूसरी दिखाती हूँ. A single ribosome in eukaryotic cell is made up of two subunits, a heavier 60S and a smaller 40S subunit, which join together to form an 80S unit during the process of translation in protein. Ribosomes are subsequently additionally connected to the rough endoplasmic reticulum via special receptors called riboforins. Ribosomes build proteins in two cytoplasmic locations. Proteins that function in the cytoplasm are made from free ribosomes suspended there, while proteins bound within the cell membranes or destined for export from the cell are assembled by ribosomes bound to rough endoplasmic reticulum. Ribosomes often occur as clusters on threads of messenger RNA. These are called polyribosomes. जी बेटा, बेसिक समझ आई राइबोसोम्स की? वेलकम टू मूमू मैथ. जी बेटे, स्ट्रक्चर समझ आया राइबोसोम्स का कि किस तरह सब यूनिट्स हैं, हाउ दे आर अटैच्ड? आर यू देयर बेटे? Science. In this video, I'd like to talk about the ribosomes. When you look at pictures of cells, you can see tiny dots on the ER and in the cytoplasm. These dots are ribosomes. But why are they important to the cell? Ribosomes are small protein factories found in cells. They are located in the cytoplasm and on the rough ER. Ribosomes look like small dots on the ER and in the cytoplasm. They are found in plant, animal, and bacterial cells. How does a ribosome make this protein? First, messenger RNA that has been created at the nucleus travels to the ribosome. Transfer RNA travels to the messenger RNA and reads it in triplets called codons. The transfer RNA has amino acid on one end. The transfer RNA reads the messenger RNA, and a string of amino acids are put together in the correct order. Now, why is protein important?
Protein is used for many functions in the cell. They are used as building blocks for structure, support. Your skin and tendons are made of proteins. Some proteins help with digestion. Proteins help with muscle contraction and also help carry oxygen around your body. So there we go. These tiny organelles called ribosomes are very important in helping the cell stay alive. Thanks for watching and Moo Moo Math. David, got it now? Jibit, shall we move on now? Yes, ma'am. Achha, theek hai. Theek hai, ab now we did, so humne abhi teen cheeze kar li, nucleus, we did endoplasmic reticulum, theek hai, and we did ribosomes. Now, let's come to Golgi apparatus. Achha, ab Golgi apparatus, beta, dekho, agar hum isi tarah follow kar rahe, theek hai, this was the nucleus, then this was the rough endoplasmic reticulum, jo bilkul connected tha through the outer wall of the nucleus, theek hai, and then we had this smooth endoplasmic reticulum. ठीक है अब सी बेटा गोल्जी बनता कैसे कैन यू सी बेटा दिस पार्ट हियर ठीक है यहाँ नजर आ रहा है आपको सो व्हाट एक्चुअली हैपेंस बेटा अब यही जो आपके स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर से क्या होता है एक वेसिकल ब्रेक ऑफ होता है ठीक है बड्स ऑफ ठीक है इसमें से एक छोटा सा पोर्शन निकलता है एंड इट कन्वर्ट्स इटसेल्फ इनटू अ वेसिकल तो ये राउंडेड स्ट्रक्चर बन जाता है ठीक है व्हाट हैपेंस आफ्टर सम टाइम बेटा इट ओपन्स एट वन एंड और जब वो एक एंड पे खुलता है ना तो दोबारा से वो अपने ना स्टैक्स बनाना शुरू कर देता है ट्यूबुलर स्टैक्स बनाना शुरू कर देता है दीज आर आल्सो नोन एज सिस्टर्नी जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की फ्लैटन शीट के सैक्स को हम सिस्टर्नी बोल रहे थे गोल्जी बेटा दीज आर आल्सो नोन एज सिस्टर्नी बट दे आर एक्चुअली फॉर्म फ्रॉम दीज वेसिकल्स व्हिच आर रिलीज फ्रॉम द स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ठीक है सो लेट मी गो वन मोर टाइम ठीक है दीज स्मॉल पोर्शंस बेटा दे बड ऑफ फ्रॉम द स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दे कन्वर्ट इनटू अ वेसिकल अ सर्कुलर सैक लाइक स्ट्रक्चर ठीक है एट वन एंड इट ओपन्स एंड देन बेटा इट कन्वर्ट्स इनटू शीट्स सो व्हाट हैपेंस बेटा इसके टू फेसेस होते हैं गोल जाएगी ठीक है जो यहाँ पे जो फेस एंडोप्लाज्मिक ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ठीक है जो इसकी तरफ होता है ना इसके लिए हम टर्म यूज करते हैं सिस फेस सी आई एस फेस ठीक है ये इसका सिस फेस कहलाता है द वन दैट इज एक्चुअली फेसिंग द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ठीक है एंड द फन वन दैट इज अवे जहां पे आपकी गोल्जी बॉडी खत्म हो रही है उसके लिए हम टर्म यूज करते हैं ट्रांस फेस ठीक है जो ट्रांस फेस होता है बेटा दिस इज द वन व्हिच इज एक्चुअली फेसिंग द प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्योंकि ये पूरा अभी तो ये यहाँ पे स्ट्रक्चर बता रहे हैं ना ये अभी जैसे अगर मैं इसे कंटिन्यू करूँ ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और इससे सारे वेसिकल्स को बाहर भी निकलना है सो रिमेंबर दिस बेटे द वन इसका जो फेस है जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की तरफ होता है उसको हम बोलते हैं सिस फेस सी आई एस ठीक है और द वन व्हिच इज फेसिंग द प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज नोन एज ट्रांस फेस यहाँ तक क्लियर हुआ बेटे ठीक है देन सी बेटे अब आखिर में ट्रांस फेस से भी सिमिलरली उसी तरह वेसिकल्स ब्रेक बर्ड ऑफ होते जैसे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से हुए थे दे विल अगेन बर्ड ऑफ और अब इस वाले वेसिकल के अंदर जो भी प्रोटीन वगैरह फॉर्मेशन हुई है बेटा जो सारी स्टोरेज और प्रोसेसिंग हो गई है जिसकी दिस प्रोटीन हैज टू बी रिलीज आउट ऑफ द सेल ठीक है तो वॉट हैपेंस बेटे अब सेल के अंदर से ये वेसिकल इट विल फ्यूज विद द सेल मेम्ब्रेन ठीक है एंड इट विल गो अप तो ये जो आपको ब्लू डॉट्स यहाँ पे नजर आ रहे हैं ठीक है दिस इज ऑल द प्रोटीन दैट इज रिलीज्ड टू द सिस्टम ठीक है अब ये वाली प्रोटीन एंजाइम्स भी हो सकती है ठीक है या हॉर्मोन्स भी हो सकती है व्हाटएवर इज फॉर्म ठीक है तो ये सारी चीजें इस तरह प्रोटीन हमारे बॉडी से हमारे सेल से बाहर निकलती है ठीक है बनती किससे राइबोसोम प्रोटीन बनाया प्रोटीन बेटा यहाँ गोल्जी की भी जब सारी डिटेल पढ़ेंगे इट इज एक्चुअली प्रोसेस्ड इन द गोल्जी प्रोसेसिंग होके पैकेजिंग होके देन इट इज रिलीज्ड आउट ऑफ द सेल Are you getting it, but how these things are connected? Ji bete? Yes, ma'am. ठीक है. So like endoplasmic reticulum, bete, it is also composed of flattened sacs. ठीक है. Then we will use the same term for that cisternae. But remember, bete, Golgi does not have any ribosomes. ठीक है. That what you have to remember. No ribosomes, and it is often near the plasma membrane. ठीक है सो गोल्जी जो होगा वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के पास होगा ठीक है और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम न्यूक्लियस के पास होगा ठीक है अच्छा अब दोनों की सिस्टर्नी में भी डिफरेंस है खुद भी यहाँ पे देख लो बेटा इसकी जो सिस्टर्नी है ना बेटे इफ यू लुक देयर दे मोर फ्लैटेंड ठीक है और थोड़ी सी लंबी भी है इसकी बट जो गोल्जी की होती है ना सिस्टर्नी देयर शॉर्टर एंड मोर कर्व्ड देन दोज ऑफ सीआर सो यू कैन सी बेटा इसकी ज्यादा सर्फेस एरिया इसका ज्यादा है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर बट इसका थोड़ा सा सर्फेस कम है ठीक है इतनी थिक भी नहीं है थोड़ी नैरो है ये वाली So they are shorter and they are more curved than those on ER. Yes, ma'am. Understood?
ओके ठीक है. सो ये फंक्शन है गोल जाएगा ठीक है. पेपर में डेफिनेटली पहले दे वुड आस्क यू इट कलेक्ट्स पैकेजेस मॉडिफाइज एंड डिस्ट्रीब्यूट मटीरियल लाइक ठीक है द सेल्स दैट द सेल्स मेक व्हिच इज प्रोटीन बेसिकली ठीक है. और अगेन इसके अलावा जो वो लिपिड फॉर्मेशन भी हो रही थी स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में वो सारी चीजें भी बेटा इसी के अंदर सारी पैकेजिंग होगी. सो गॉल्जी का फंक्शन क्या है कलेक्ट पैकेज एंड मॉडिफाई ठीक है एंड फाइनली डिस्ट्रीब्यूट आल्सो. ओके देन ठीक है. अब लेट्स सी कोई इंफॉर्मेशन अगर मिस ना कर दियो तो लेट्स सी दिस पॉइंट्स आल्सो. अच्छा गॉल्जी एपरेटस को बेटा गॉल्जी कॉम्प्लेक्स भी बोला जाता है ठीक है. स्ट्रक्चर इज सिमिलर टू स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. उसका रीजन क्या है बेटा स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में भी राइबोसोम्स नहीं थे और इसमें भी राइबोसोम्स नहीं है ठीक है. बट डिफरेंस क्या इट इज जस्ट मोर कॉम्पैक्ट. अभी इफ यू आर लुकिंग एट द पिक्चर आल्सो बेटे ये आपके स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है मोर ट्यूबुलर और ये हमारा गॉल्जी एपरेटस है. सो ये ज्यादा कॉम्पैक्ट है एज कम्पेयर टू स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. ओके वॉट एल्स यस वी टॉक्ड अबाउट सिस्टर्नी ठीक है. And I also talked about this part ke these vesicles they bud off from the endoplasmic reticulum theek hai and then they are broken down again at the other end to form Golgi vesicle. This is what we discussed bete bud off hoga theek hai vesicle bana and then it breaks at other end again theek hai to form these flattened sacs. What else theek hai the protein and lipids jo aapke rough endoplasmic reticulum mein bante hain they are actually they go into the Golgi apparatus to be modified. Once sorted protein and lipids are transported in vesicles that fuse with the cell surface membrane to release their contents. So we just will discuss the diagrammatic view of that. ठीक है vesicle की form में बनता है and then बेटा vesicle की form में ही Golgi vesicle की form में it releases all the contents out of the cell. I hope it makes sense बेटे. Yes ma'am. ठीक है अच्छा ये एक और इसका diagrammatic view if you see बेटे. ठीक है जैसे ये आपको vesicles नजर आ रहे हैं ठीक है इसी तरह ये vesicle बड़ा होके इस तरह बेटा इट फॉर्म्स अ ल्यूमेन और फाइनली बेटा दोबारा से इसके अंदर से भी दोबारा बनिंग होके वी हैव दिस मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स. अच्छा अब रिमेम्बर बेटा ये जो वेसिकल्स होते हैं ना दे आल्सो कंटेन लिपिड बाइलेयर. अब ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि हमारी सेल मेम्ब्रेन इज वेरी सेलेक्टिवली परमिएबल ठीक है. और जो सेल मेम्ब्रेन की जो लेयर होती है ना बेटा इट इज ऑल्सो फॉस्फोलिपिड बाइलेयर ठीक है. तो ये भी लिपिड बाइलेयर होगी इसी वजह से बेटा अभी जो तुम ये डायग्राम देख रहे थे इसी वजह से इट इज गोइंग टू फ्यूज विद द प्लाज्मा मेम्ब्रेन ठीक है. सो बिकॉज लिपिड बाइलेयर है तो दैट्स व्हाई इट इज कनेक्टेड. अदरवाइज ऐसे कोई चीज सेल से बाहर रिलीज भी नहीं हो सकती ना ही कोई अंदर आ सकती है. सो इट हैज द सेम स्ट्रक्चर ठीक है. एंड लेट मी सी इफ एनीथिंग एल्स इज देयर. या सो वी जस्ट डिस्कस बेटा. अच्छा हमने थोड़ी देर पहले बात की थी बेटा कि इसमें मॉडिफिकेशन होती है. मॉडिफिकेशन कैसे होती है बिकॉज जो जैसे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में कार्बोहाइड्रेट की सिंथेसिस भी हो रही थी ठीक है. तो व्हाट इज डज इट डू बेटा प्रोटीन के अंदर लेट्स से इट अटैचेस कार्बोहाइड्रेट तो एक हमारे पास स्ट्रक्चर बन जाएगा ग्लाइकोप्रोटीन ठीक है. तो दीज आर ऑल द फंक्शंस. इस तरह ये प्रोसेसिंग हो रही है. इट प्रोड्यूसेस एंजाइम्स इट सिक्रीट्स कार्बोहाइड्रेट्स इट ट्रांसपोर्ट्स एंड मॉडिफाइज लिपिड्स एंड अनदर इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ गॉल्जी एपरेटस इज टू प्रोड्यूस लाइसोसोम्स. लाइसोसोम्स बीट आर ऑर्गेनिज्म्स व्हिच एक्चुअली डाइजेस्ट दीज पैथोजेंस. अगर आपकी बॉडी में कोई बैक्टीरिया या वायरस आ जाता है ठीक है या कोई बॉडी के डेड सेल्स होते हैं दे हैव टू बी रिमूव्ड बाय द बॉडी ठीक है. तो लाइसोसोम्स आर वेरी स्पेशल ऑर्गेनिज्म. इनके अंदर एक एंजाइम होता है लाइसोजाइम. लाइसोजाइम बेटा एक्चुअली व्हाट डज इट डू इट डिसॉल्व्स डाइजेस्ट कर देता है या डिसॉल्व कर देता है बैक्टीरियल सेल वॉल को. दैट इज व्हाइट ब्लड सेल्स में होंगे बिल्कुल ठीक है. तो ऐसी ही जगह पे ज्यादा होते हैं जहां का क्योंकि बेटा सेल के अंदर भी हमारे बॉडी में वेयर एंड टियर तो हो रही होती है ना. सेल्स भी तो खराब हो सकते हैं टूट सकते हैं तो वो डेड मटेरियल को रिमूव भी करना है ठीक है. तो आपके डेफिनेटली जो इम्यून सिस्टम के वाइट ब्लड सेल्स हैं उनके अंदर लाइसोसोम बहुत ज्यादा होते हैं ठीक है. सो दे डिसॉल्व द बैक्टीरियल सेल वॉल ठीक है. सो ये इंपॉर्टेंट फंक्शन है बेटा गॉल्जी के. नोट देम डाउन ठीक है. दिस इज हाउ इट डज ऑल द प्रोसेसिंग. सो नोट दीज पॉइंट्स डाउन एंड देन फिर मैं इसकी तो मैं वीडियो दिखाती हूँ ताकि भाई क्लियर हो जाए तुम्हें. डन लिखिए बेटे. ठीक है चलो अब इसकी मैं तुम्हें दिखा देती हूँ वीडियो ताकि होपफुली बेटा अब थोड़ा कनेक्शन बनता जा रहा होगा चीजों का. लेट मी सी. या वेलकम टू मूमू मैथ एंड साइंस. इन दिस वीडियो आई'd लाइक टू टॉक अबाउट द गोल्जी एपरेटस. यू मे हैव हर्ड द गोल्जी एपरेटस इज अ बिट लाइक अ पोस्ट ऑफिस. इट रिसीव्स प्रोटीन्स
repackages them, then sends them out into the cell, like a post office does. In fact, that's a little bit what the Golgi apparatus does. But first, where is the Golgi apparatus located? It is located by the ER. The side closest to the ER is called the cis Golgi, and the outside is called the trans Golgi. It is found in all eukaryotic cells, so it's found in plant and animal cells. First, the ER repackages proteins and biochemicals into vesicles. It then pinches these vesicles off and sends them to the Golgi apparatus. Golgi apparatus receives these proteins, lipids, and other chemicals from the rough ER and modifies and packs them into vesicles. These vesicles then pinch off and travel to three locations. They may travel to the lysosome and carry digestive enzymes to help the lysosome with digestion. Secondly, some travel outside the cell. They go to the membrane and travel outside the cell, like insulin that will help with the blood sugar level. And finally, some travel to the plasma membrane and provides proteins for repair and replacement. Hope that helps with the Golgi apparatus. Moo Moo Math and Science uploads a new math, science, or motivation video every day. Please subscribe. Got the idea now? Okay. Achha. Now let's talk about lysosomes. As we were discussing, that Golgi also produces lysosomes. Okay. Achha. Lysosome. I'll tell you first. So lysosomes are formed from Golgi apparatus. We have already discussed about that, but see, kuch miss na ho gaya. Okay. So it contains the enzymes. और मैंने आपको उसका एंजाइम का नाम बता दिया था बट जस्ट टू ठीक है दोबारा उसको नोट कर लो द एंजाइम्स विद आर नोन एज लाइसोजाइम्स ठीक है ये उनका नाम है ठीक है सो अगेन दे व्हाट दे डू दे आइसोलेट पोटेंशियली हार्मफुल मतलब दीज एंजाइम्स आर हार्मफुल दैट्स द रीजन बेटा लाइसोजोम्स के होते हैं ना उसके ऊपर एक लेयर होगी एक मेम्ब्रेन बाउंड होगा सो व्हाट हैपेंस अगर ये एंजाइम सेल के अंदर ही चले गए तो वो सेल के पूरे कॉन्टेंट्स को डैमेज कर देंगे सो दैट्स व्हाई ये एंजाइम्स जो होते हैं दे आर इनक्लोज्ड लाइसोसोम्स के ऊपर इसलिए एक लेयर होती है इट्स अ सैक मेम्ब्रेन होती है ठीक है सो इट सेपरेट्स दीज एंजाइम्स फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द सेल एंड वी वर जस्ट डिस्कसिंग बेटा इट ब्रेक्स डाउन मटेरियल इंजेस्टेड बाय द फैगोसाइटिक सेल ठीक है सच एज व्हाइट ब्लड सेल्स एज यू वर सेइंग ठीक है देन इट कैन रिलीज एंजाइम्स टू द आउटसाइड ऑफ द सेल आल्सो डाइजेस्ट वर्न आउट ऑर्गेनिज्म जो भी ऑर्गेनिज्म बॉडी में डैमेज हो जाएंगे दे हैव टू बी रिमूव्ड And okay, so we have covered all of everything from lysosomes. Okay, so nothing is left from there. But maybe extra points. If I have to note, karne, intracellular definitely, but they are found inside the cell. They arise from Golgi. Okay, and they are spherical with a single membrane. Okay, remember we were discussing that some structures are double membrane and some are single membrane. So lysosome it is a structure which has a single membrane only. And if you look at this picture, beta, they stain a little darker. And its reason is that its enzymes are. So, where the protein content is more, when we stain it, it appears darker. Okay? So, this is how it will be seen. And as you were discussing, how phagocytosis is happening, so this is what they have shown you. This is a lysosome. Okay? So, this cell has shown you, which is worn out, like any other body organelle. खराब हो गया डैमेज हो गया ठीक है सो व्हाट वुड इट डू लाइसोसोम वुड एक्चुअली फ्यूज विद इट ठीक है फ्यूज हो जाता है फ्यूज होने के बाद व्हाट डज इट डू ओनली देन इट रिलीजेस इट्स एंजाइम्स वरना इसके एंजाइम्स इसके अंदर ही होते हैं दे डोंट रिलीज आउटसाइड फर्स्ट इट विल फ्यूज विद द ऑर्गेनेल व्हिच हैज वर्न आउट इट विल रिलीज इट कंटेंट्स और उसके अंदर फिर डाइजेशन करेगा ठीक है और फिर व्हाटएवर मटेरियल्स बेटा जो भी वेस्ट प्रोडक्ट होगा इट हैज टू बी रिमूव्ड आउट ऑफ द सेल सो इट विल बी रिमूव्ड आउट बट देन व्हाट डज इट डू बेटा कुछ मटेरियल्स उसके अंदर काम के भी हो सकते हैं अगर ये ऑर्गेनेल खराब भी हुआ है तो उसके अंदर कोई ना कोई चीज सही भी हो सकती है तो वो दोबारा रिसाइकल हो जाती है बेटे ठीक है तो नया ऑर्गेनेल बन जाता है अभी क्लियर बेटे मैम जो हमारे पास वेस्ट प्रोडक्ट
होगा वो निकालने के बाद जो रह जाएगा उसको वापस वापस जो जो उसमें सही जैसे हो सकता है उसकी वॉल सही हो, उसका प्रोटीन कंटेंट सही हो, ठीक है, तो वो सारी चीजें फिर सेल दोबारा रिसाइकल कर लेता है और जो वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं वो रिमूव हो जाते हैं, ठीक है, तो इस तरह से रिसाइकलिंग होती है, ठीक है. एंड फंक्शंस में भी बेटा देख लो इफ एनीथिंग इज देयर दैट यू कैन ऐड. वी जस्ट टॉक्ड अबाउट डाइजेस्टिव एंजाइम्स, ठीक है, हाइड्रोलाइटिक, ठीक है, लाइसिस का मतलब होता है बेटा ब्रेक डाउन, ठीक है, तो दीज एंजाइम्स ब्रेक डाउन, ठीक है, जो भी इसके अंदर मटेरियल होता है डैमेजिंग, ठीक है, ब्रेक डाउन द इंजेस्टेड फूड. सो वी हैव टॉक्ड अबाउट ऑल दिस, ब्रेक डाउन डैमेज अनवांटेड ऑर्गेनिज्म, और सेल सुसाइड भी मतलब डेफिनेटली सुसाइडल साइकिल को बोलते हैं बेसिकली, क्योंकि अगर खुदा ना खास के अंदर से खुद ही रिलीज हो गया सारी चीजें तो सेल पूरा डैमेज हो जाएगा, ठीक है. सो वी जस्ट डिस्कस लाइसोसोम्स और वेसिकल्स भी ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो लेट्स इसको भी हम एक दफा क्लियर ही कर लें. तो जस्ट लाइक लाइसोसोम बेटा वेसिकल्स भी सिंगल मेम्ब्रेन होती है, ठीक है. सो नोट दिस टू पॉइंट्स डाउन, इट इज ऑल्सो सिंगल मेम्ब्रेन, बट रिमेंबर बेटा वी सेड कि इट्स लिपिड बायलेयर, लिपिड बायलेयर है जब भी आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ फ्यूज हो जाती है. Vesicles are very small and they are used to transport materials outside the cell. Yeah. So this is how a vesicle look like. Okay. A lysosome is produced by the Golgi body as we discussed. So note these points. And एक और बेटा lysosome का उन्होंने आपको structure दिखा दिया दोबारा से. It has protein and this is a membrane. Okay. And let me see. अगर मुझे इसकी भी कोई video है मेरे पास. ताकि तुम्हारे कॉन्सेप्ट बिल्कुल सही से क्लियर हो जाए. लेट मी सी इफ आई हैव एनीथिंग. हाँ, लाइसोसोम्स है, ठीक है, तो चलो इसको देख लेते हैं. Lysosomes are membrane-bound vesicles that contain hydrolytic enzymes. The hydrolytic enzymes degrade proteins, nucleic acids, lipids, and carbohydrates, and are formed in the endoplasmic reticulum. These enzymes are then transported to the Golgi apparatus by transport vesicles. The lysosomes arise from the Golgi apparatus. When particles such as viruses or bacteria are ingested by phagocytosis, the lysosome fuses with the particle-containing vesicle, called a phagosome, and delivers the hydrolytic enzymes. Lysosomes also fuse with organelles, such as old mitochondria. This results in the destruction and recycling of these structures. Do you want to record it? Yes, sir. ठीक है. अच्छा बेटा, क्लास का टाइम खत्म हो गया, फिर बाकी इंशाल्लाह इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में आई विल ट्राई टू कंप्लीट ऑल दीज स्ट्रक्चर्स, ठीक है. फिर कोशिश करना बेटा टाइम पर आ जाए ताकि मेरी चीज में मिस ना हो, ठीक है बेटे. ठीक है, सो इंशाल्लाह इसके बाद विल ट्राई टू बेटे नेक्स्ट वीक में कोशिश करते हैं कि पूरा चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाए इंशाल्लाह, ठीक है. सो मीन वाइल बेटा आई होप बेटा यू हैव टेकन नोट्स, एटलीस्ट इतना रिवाइज कर लेना, ठीक है. ओके बेटे, देन सी यू इंशाल्लाह ऑन वेडनेसडे. देन जी बेटे, कुछ पूछ रहे हो? हाँ हाँ बिल्कुल रिकॉर्ड किया, डोंट वरी. ठीक है बेटे, देन अल्लाह हाफिज. टेक केयर, अल्लाह हाफिज.